आज का जो वीडियो है वो कुछ ब्लॉगिंग टाइप होने वाला है, लेकिन हमारे चैनल का जो मेन कंटेंट है वो ब्लॉगिंग नहीं है। हम ऐसे ही घूमने जा रहे थे, मतलब एक टेंपल विजिट करने जा रहे थे जिसका नाम है तिरुपति बालाजी टेंपल। तो हमने सोचा क्यों ना एक ब्लॉग बनाया जाए और आप लोगों के साथ शेयर किया जाए। तो वीडियो को पूरा देखिए और एंजॉय कीजिए। और फ्रेंड्स, जाते वक्त हमने देखा कि रास्ते में एक बहुत ही बड़ा एक्सीडेंट हुआ है जो आपको वीडियो में आगे देखने को मिलेगा। इसलिए फ्रेंड्स, एक रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ ड्राइव स्लो किया करें। Through the highways till my shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go.
और फ्रेंड्स टेंपल विजिट करने के बाद हम निकल पड़े थे एक वाटरफॉल विजिट करने जिसका नाम है शिलाचरी वाटरफॉल। और उस वाटरफॉल के बारे में क्या ही बताऊँ आप लोगों को, बहुत ही सुंदर था वो वाटरफॉल। तो आप लोग आगे देखिए वीडियो को। तो फ्रेंड्स हम अभी आ चुके हैं वाटरफॉल के मेन लोकेशन पे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं वाटरफॉल की तरफ। तो आप लोग देख ही सकते हो ये वाटरफॉल का कितना सुंदर नज़ारा है। और यहाँ पे एक बुद्ध का मूर्ति भी है जो कि अभी इनकम्प्लीट है, तो कुछ दिनों में शायद ये कंप्लीट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स आप लोगों को टेंपल और वाटरफॉल कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक कर देना और चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर देना।